हेलो स्टूडेंट्स, आई एम महबूब अली, पीजीटी केमिस्ट्री केंद्रीय विद्यालय ब्यावर। एंड टुडे इन दिस वीडियो लेसन वी विल डिस्कस अबाउट द एल्डिहाइड एंड कीटोन्स। दिस इज द सेकेंड पार्ट। इन दिस वीडियो लेसन वी विल डिस्कस अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ कार्बोनाइल ग्रुप एंड प्रिपरेशन ऑफ एल्डिहाइड एंड कीटोन्स। सो लेट्स स्टार्ट। सो स्टूडेंट्स, स्टार्ट विद द स्ट्रक्चर ऑफ कार्बोनाइल ग्रुप। Carbonyl group means C double bond O. Here the carbon has sp2 hybridization. This sp2 hybrid carbon form three sigma bonds. One, two, and three sigma bonds. And the bond angle is 120 degree. And the structure is trigonal coplanar, or you can say trigonal planar. So this is the structure of carbonyl group. So three orbitals, one s orbital and two p orbitals of carbon used in sp2 hybridization. But it's the fourth orbital and the fourth electron, the unhybrid p orbital, lies perpendicular to the carbon like this. So this is the fourth unhybrid p orbital of carbon. This unhybrid p orbital of carbon, which lies perpendicular to this plane, it overlaps sidewise with the p orbital of oxygen and form a pi bond. The electron density of this pi bond is like this. Half of the electron density is over above the molecular plane, and half of the electron density is below the molecular plane. But students, since the oxygen is more electronegative than the carbon, so this electron density of pi bond slightly shifted towards the oxygen. So this bond between the carbon and oxygen is actually a polar bond. So this is a polar bond. And the polarity of carbonyl bond, C bond O, it can be shown by the resonating structures. Due to this polarity, the carbon of carbonyl group is behave as the electrophilic center, and the oxygen of the carbonyl group is behave as nucleophilic center. Okay, now come to preparation of aldehydes and ketones. So our first method is by the oxidation of alcohols. So students, when we oxidize the alcohols, so there is a cleavage of one CH bond and one OH bond, okay, and there is a formation of C double bond O, means carbonyl group. So you see these two hydrogens removed along with this oxygen in the form of water, and there is formation of a carbonyl group. Okay, so yahan par aap dekhiye, if we start with the primary alcohol, okay, so primary alcohol ko agar hum oxidize karenge, so it will gives us aldehyde. Okay, aur yahan par aapko ek cheez dhyan rakhna hai ki yahan par oxidizing agent ke form mein हमको माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से यूज करने हैं, ठीक है। सो माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के फॉर्म में आप जो है CrO3 या PCC को यूज कर सकते हैं, ठीक है, ओके। अगर हम यहाँ पर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स यूज करेंगे, तो आपका एल्डिहाइड जो है वो फर्दर ऑक्सीडाइज होकर के कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। सो व्हेन वी ऑक्सीडाइज प्राइमरी एल्कोहल विद द PCC, इट विल गेट कन्वर्टेड इंटू एल्डिहाइड एंड gives the byproduct water. But if we oxidize the secondary alcohol, so oxidation of secondary alcohol gives us ketone plus water. Now our second method, by the dehydrogenation of alcohols. So dehydrogenation of alcohols we can do with the copper and with silver also, okay. सिल्वर या कॉपर में से आप कोई भी यूज कर सकते हैं। ये मेथड जो है वो सिर्फ उन्हीं अल्कोहल्स के लिए यूजफुल है विच आर वोलेटाइल अल्कोहल्स। सो व्हेन वी डीहाइड्रोजिनेट द अल्कोहल, प्राइमरी अल्कोहल मींस
we pass the vapor of primary alcohol through the copper tube at 573 Kelvin temperature, then what happens? This hydrogen and one hydrogen from here, it get removed, means dehydrogenation takes place and it forms aldehyde. Similarly, agar hum yahi process secondary alcohol ke saath karte hain, secondary alcohol ko agar copper hot copper tube mein se pass karenge, so it will gives us ketone plus hydrogen. Okay, so dehydrogenation of primary alcohol gives us aldehyde and secondary alcohol's dehydrogenation gives us ketone. Now our third method is from hydrocarbons. Hydrocarbons mein hum jo hai alkenes aldehyde ketones ko form karenge by the method of ozonolysis. Ya ozonolysis kya hai isko dekhte hain. So student, isme humko kya karna hai, we have taken an alkene. ओके तो एल्कीन की हम रिएक्शन करवाएंगे यहाँ किसके साथ, ओजोन के साथ. ओजोन के साथ जब रिएक्शन करवाते हैं एल्कीन की तो क्या होता है, इट गिव्स अ एडक्ट दैट इज कॉल्ड ओजोनॉइड. ये ओजोनॉइड बनता है, ओजोनॉइड ये एडिशन प्रोडक्ट है. यहाँ पर क्या हुआ, ये ओजोन के जो तीनों ऑक्सीजन थे वो एल्कीन पर इस तरीके से जैसे कि कोई एक हट बनी हुई हो, झोंपड़ी बनी हुई हो, इस तरीके से ये ऐड हो जाते हैं. ओके सो होगा क्या, जो कार्बन कार्बन के बीच का डबल बॉन्ड है वो ब्रेक हो जाता है, तो आपके टोटली फोर बॉन्ड्स यहाँ पर बन जाते हैं. एक बॉन्ड तो आपके यहाँ बन गए और इस तरीके से ये आपके जो है ओजोन एल्कीन के ऊपर ऐड होता है और एल्कीन के जो साइड में दो बॉन्ड है वो एज इट इज आपके रहेंगे. नाउ अब हम क्या करते हैं, इस ओजोनॉइड का करते हैं वाटर्स और जिंक के रिएक्शन करवाते हैं. ठीक है, रिएक्शन करवाएंगे जिंक और वाटर से. तो ये ओजोनॉइड डीकम्पोज हो जाता है और डीकम्पोज होकर के हमको दो मॉलिक्यूल जो है वो आपको कार्बोनाइल कंपाउंड के प्रोवाइड करवाता है. ये दोनों मॉलिक्यूल एल्डिहाइड के भी हो सकते हैं, दे मे बी कीटोन ऑल्सो, एंड वन मॉलिक्यूल ऑफ एल्डिहाइड, वन मॉलिक्यूल ऑफ कीटोन, एनी केस इज मे बी पॉसिबल. ओके अब ये किस तरीके से डीकम्पोज होता है, सो ओजोनॉइड इस तरीके से डीकम्पोज होता है जैसे कि एक वाई का स्ट्रक्चर बन रहा हो. ओके तो इस तरीके से आप डीकम्पोज कर दीजिए. एक्चुअली क्या होगा, ये कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड एंड दिस कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड, दे बोथ गॉट ब्रोकन एंड वन का ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड इज ब्रोकन फ्रॉम हियर. सो व्हाट हैपन, हर कार्बन के पास में से यहाँ से दो बॉन्ड ब्रेक हो जाते हैं और आपका कार्बन ऑक्सीजन के बीच में एक डबल बॉन्ड बन जाता है. ओके सो अल्टीमेटली हमको मिलते हैं टू मॉलिक्यूल्स ऑफ कार्बोनाइल कंपाउंड. ओके अब इन कार्बोनाइल कंपाउंड में हम एल्डिहाइड, कीटोन, जो है जो भी मॉलिक्यूल हमको रिक्वायर्ड है वो हम बना सकते हैं. वो कैसे बनाएंगे, लेट्स सी. ये मैंने टेम्पलेट को पहले से ही प्रिपेयर करके रख लिया, अब देखिए कैसे बनाते हैं. सपोज आई वॉन्ट टू मॉलिक्यूल्स ऑफ फॉर्मेल्डिहाइड, सो मैं इसको रिवर्स ले जाऊंगा, ये मैंने दो फॉर्मेल्डिहाइड के मॉलिक्यूल बना दिए. ओके सो व्हाट आई हैव डन, आई जस्ट पेस्ट फोर हाइड्रोजन्स, ओके वेयर द टू बॉन्ड्स आर फ्री इन द एल्कीन. ओके ये एल्कीन के जो दो बॉन्ड्स यहाँ पर फ्री थे, मैंने क्या कर दिया, जस्ट यहाँ पर दो हाइड्रोजन प्लेस कर दिए, तो इससे मेरे को क्या मिल गए, ये दो फॉर्मेल्डिहाइड के मॉलिक्यूल्स बन गए मेरे फॉर्मेल्डिहाइड. ओके सो अब यही हाइड्रोजन मैं क्या कर दूंगा, इस ओजोनॉइड में भी प्लेस कर दूंगा एंड सिमिलर दीज हाइड्रोजन्स आई हैव प्लेस्ड ओवर हियर. सो विच एल्कीन शुड आई टेक so that I got two molecules of formaldehyde. So which alkene is here? I got the alkene ethene. When I join four hydrogen with this alkene, I got ethene. So if I do ozonolysis of ethene, I got this ozonoid, and on the hydrolysis of this ozonoid, I got two molecules of formaldehyde like this. Okay, HCHO and HCHO. Okay, if I want one molecule of acetaldehyde and one molecule of formaldehyde, then what should I do? I should just place two hydrogens and one CH3 and one hydrogen over here. So this is formaldehyde and this is acetaldehyde. ओके सिमिलरली
I place CH3, H, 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 CH3, H, H, and H. So which alkene is this? This is propene. So if I start the ozonolysis with propene, I got one molecule of formaldehyde and one molecule of acetaldehyde. I can prepare two molecules of acetaldehyde also. How? Just convert this hydrogen into methyl group CH3. So you just got two molecules of acetaldehyde. If I want to prepare two molecules of acetone, then just place CH3 on all the four bonds, CH3, CH3, okay, in charo bonds par aap kya kar dijiye, methyl groups attach kar dijiye, ye aapke methyl groups jo hai wo attach ho gaye. So dekhiye aapko kya mil gaye, ye two molecules of acetone, we got two molecules of acetone. तो हमने इसके लिए कौन सा एल्कीन यूज किया, दिस एल्कीन वी हैव यूज्ड, कौन सा एल्कीन है ये, ये है आपका 2,3-dimethylbutuin. इफ यू स्टार्ट विद द 2,3-dimethylbutuin, वी गॉट दिस ओजोनॉइड कंपाउंड एंड डीकंपोजिशन ऑफ दिस ओजोनॉइड कंपाउंड विद जिंक एंड वाटर, वी गॉट टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एसीटोन. सो बाय दिस वे वी कैन prepare any type of carbonyl compound, okay. Now the second method from hydrocarbon, that is by hydration of alkynes. So alkyne ka hydration karne ke liye hum kya karenge, koi bhi alkyne lenge, alkyne ke upar add karenge water ko, in the presence of sulfuric acid and HgSO4, H2SO4 and HgSO4. कई बार बच्चों क्या होता है, H2SO4 को सिर्फ जो है वो H+ और HgSO4 को Hg2+ सिर्फ इतना ही लिख करके दिया जाता है, ठीक है. सो आपको ये बात ध्यान रखनी, H+ और Hg2+ इसका मतलब है आपका H2SO4 एंड HgSO4, दैट इज मर्क्यूरिक सल्फेट. तो इसकी प्रेजेंस में क्या होगा, यहाँ पर मार्कोनिक ऑफ एडिशन होगा. ये जो ट्रिपल बॉन्ड है तो एक कार्बन पर आपका हाइड्रोजन और दूसरे कार्बन पर जो है OH ऐड हो जाएगा. सो ये आपका बन जाता है CH2 डबल बॉन्ड CHOH. इस कार्बन पर आपका ऐड हो गया है हाइड्रोजन एंड दिस कार्बन गेट अटैच्ड विद द OH. तो ये आपका बन गया विनाइल अल्कोहल. अब इस विनाइल अल्कोहल में क्या होगा कि ये जो हाइड्रोजन है ये ट्रांसफर हो जाता है इस CH2 ग्रुप पर और दिस डबल बॉन्ड गेट ट्रांसफर टू दिस कार्बन एंड ऑक्सीजन. सो आपका विनाइल एल्कोहल कन्वर्ट हो जाता है एसिटल्डिहाइड में CH3CHO. सो इस तरीके से आपका इथाइन कन्वर्ट हो गया एसिटल्डिहाइड में. सो हम एल्काइन से जो है वो कार्बोनाइल कंपाउंड्स बना सकते हैं. अब ये तो था इथाइन, इथाइन की जगह पर अगर हम स्टार्ट करते हैं विद द प्रोपाइन CH3C CCH, तो क्या होगा, सो सी This is our reaction. Okay. So what happened? अब यहाँ पर आपको मार्कोनिक ऑफ एडिशन करना है क्योंकि ऊपर वाला जो इथाइन था वो आपका सिमेट्रिकल था, ये आपका अनसिमेट्रिकल इथाइन है. सो आपको पता है मार्कोनिक ऑफ एडिशन क्या कहता है कि आपका जो नेगेटिव पार्ट है दैट गेट अटैच टू द कार्बन हैविंग लेसर नंबर ऑफ हाइड्रोजन. ओके, सो इस तरीके से आपका ये एडिशन होगा. सो ये आपका बनेगा CH3COH डबल बॉन्ड CH2. सो ये आपका कंपाउंड बन गया. अब यहाँ पर भी सिमिलरली आपका क्या होगा कि दिस हाइड्रोजन मूव टूवर्ड्स द CH2 एंड दिस डबल बॉन्ड मूव टूवर्ड्स दिस CO बॉन्ड. सो इट गेट कन्वर्टेड टू CH3C OH CH3. सो ये आपका बन गया कीटोन, एसीटोन. सो इफ वी स्टार्ट विद इथाइन वी गॉट एसिटल्डिहाइड, if we start with propyne we got acetone. ठीक, so student these three methods are the methods by which we can prepare aldehydes as well as ketones also. Okay, so these methods are applicable to formation of both of the compound aldehydes and ketones. So students अब बात करते हैं उन
methods ki that gives us only aldehydes, means preparation of only aldehydes. So our first reaction is Rosenmund reaction, and in this method we will prepare the aldehydes from acyl halide, means acid chloride. So ye bachchon aapka name reaction hai, and so this is important, very important reaction. So what happened in this reaction, this group COCl, okay, is COCl ka hum kya karte hain, hum iska hydrogenation kar dein in the presence of PdBSO4. Palladium ki presence mein iska hydrogenation yani iska reduction hoga, aur yahan par hum jo hai ek cheez aur dalte hain, that is barium sulfate. Okay, so what happened, this hydrogen, okay, like this. So this COCl group converted into CHO, and there is a byproduct HCl. Okay, so is COCl ke sath agar aapne benzene attach kiya hai, agar aapne starting reactant aapka benzoyl chloride liya hai, so it will gives you benzaldehyde. Aur agar yahan par aapne koi alkyl group liya hai, to ye aapko alkyl aldehyde jo hai wo alkanal प्रोड्यूस करके देगा. ठीक है, अगर यहाँ आपने बेंजोइल क्लोराइड की जगह, सपोज कीजिए बेंजीन की जगह यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं विद CH3, तो यहाँ पर हमको जो है एसिटाल्डिहाइड जो है एज अ प्रोडक्ट मिल जाएगा. ओके, और नाउ कम टू द फंक्शन ऑफ पैलेडियम. सो पैलेडियम हियर एक्ट एज कैटलिस्ट, इट एक्ट एज कैटलिस्ट. एंड वॉट इज द फंक्शन ऑफ BSO4? बेरियम सल्फेट्स द फंक्शन ओवर हियर is a poison. It's act as a poison. It reduces the activity of this catalyst palladium. Agar ye iski activity reduce nahi karega, means if we do not add barium sulfate, then what happened, this benzaldehyde or the aldehyde compound get converted, it again get reduced by the hydrogen and get converted to alcohol. Ye aldehyde nahi rahega, ye convert ho jayega alcohol mein. So to stop this reaction at the aldehyde, we have added BSO4 as a catalyst poison. Now, second method is from nitriles and ester. Nitriles means cyanides. So, यहाँ पर आपके पास एक जो reaction है, वो ये है. देखिए, हमने यहाँ पर एक cyanide compound लिया है. तो cyanide का हम क्या करेंगे? यहाँ पर भी हम reduction ही कर रहे हैं. Reduction हम कर रहे हैं किसके साथ? SnCl2 plus HCl. अब याद रखिए, जहां कहीं भी आपका ये SnCl2 HCl आ रहा है nitrile compound के साथ, तो this reaction is called Stefan reaction. ये भी आपकी name reaction है. So this is an important reaction. Okay. अब होगा क्या यहाँ पर? ये जो reducing agent है आपका SnCl2 plus HCl, ये आपको क्या provide करेगा? It gives you 2 hydrogen. So आपका एक हाइड्रोजन इस कार्बन पर ऐड होगा, एंड अनदर हाइड्रोजन गेट एडेड टू नाइट्रोजन. ओके, सो हमारे को मिलेगा ये कंपाउंड. ओके, ट्रिपल बॉन्ड में से एक बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा और 2 नए बॉन्ड बन गए. ओके, वन विद द कार्बन, अनदर विद द नाइट्रोजन. तो ये हमारे को मिल गया NH विद द डबल बॉन्ड. दिस कंपाउंड इज कॉल्ड इमीन. इमीन, अमीन, एंड इसके साथ में जो डबल बॉन्ड है, सो इट इज कॉल्ड इमीन. अब इस इमीन का हम क्या करते हैं? हाइड्रोलिसिस करते हैं. सो व्हेन वी डू द हाइड्रोलिसिस ऑफ दिस इमीन, व्हाट हैपेंड, द ऑक्सीजन ऑफ वाटर गेट अटैच टू CH ग्रुप, एंड द H2 ऑफ वाटर गेट अटैच टू NH. सो दिस इज कन्वर्टेड इनटू अमोनिया, एंड वी विल गेट RCHO. हमारा एल्डिहाइड यहां पर प्रिपेयर हो जाता है. सो ये तो थी स्टीफन रिएक्शन. इसके बाद हमारे पास एक रिडक्शन रिएक्शन और है, जिसमें इसमें भी हम क्या करेंगे, इन दिस रिडक्शन रिएक्शन वी विल आल्सो रिड्यूस द साइनाइड ग्रुप. ओके, बट रिड्यूसिंग एजेंट दैट वी हैव टेक इन दिस रिएक्शन इज डिबाल एच. ये डिबाल एच क्या है? डिबाल एच मीन्स डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड, मीन्स दैट इज एल्यूमिनियम, एंड इस एल्यूमिनियम के साथ में क्या है, आपके 2 आइसोब्यूटाइल ग्रुप अटैच्ड हैं, और तीसरा ग्रुप जो है वो आपका हाइड्रोजन है. तो ये हो गया डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड. ये हाइड्रोजन आपका बहुत रिएक्टिव है, इजीली ये जो है आपको हाइड्रोजन दे देता, मतलब ये आपका स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है. ये आपका रिड्यूसिंग एजेंट. और इस डिबाल एच की खास बात क्या है? दिस डिबाल एच रिड्यूस सिलेक्टिवली ओनली
साइनाइड ग्रुप, ये साइनाइड ग्रुप को ही सिलेक्टिवली रिड्यूस करता है। अब यहाँ पर देखिए आपका रिड्यूस होने के लिए ये आपका एल्कीन मीन्स ये डबल बॉन्ड भी प्रेजेंट है और साइनाइड भी है, लेकिन ये क्या करेगा, ये सिर्फ साइनाइड को रिड्यूस करेगा, हाइड्रोजन का एडिशन सिर्फ साइनाइड पर होगा और इस एल्कीन पर देयर इज नो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। ओके, सो व्हाट हैपन, सी यहाँ पर आपका क्या होता है, फर्स्ट स्टेप में वन हाइड्रोजन गेट अटैच टू द कार्बन एंड अनदर हाइड्रोजन विद नाइट्रोजन, इट विल गेट कन्वर्टेड इंटू इमीन सेम एज इन द स्टीफन रिएक्शन, एंड इन द सेकेंड स्टेप वी डू द हाइड्रोलिसिस एंड दिस इमीन गेट कन्वर्टेड इंटू एल्डिहाइड। ओके, एंड देयर इज अ बाय प्रोडक्ट अमोनिया। ओके, सो यहां पर क्या हुआ, देयर इज सिलेक्टिव रिडक्शन ऑफ साइनाइड ग्रुप नाइट्राइल ग्रुप बाय डिबाल एच। ओके, नाउ डिबाल एच वी कैन ऑल्सो यूज टू रिड्यूस द एस्टर्स ऑल्सो। सो ये हमारे पास एक लॉन्ग चेन एस्टर है, इस लॉन्ग चेन एस्टर को भी हम क्या करते हैं, डिबाल एच से रिड्यूस करवाएंगे एंड सेकेंड स्टेप पे यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, इसका हाइड्रोलिसिस करते हैं। तो सिमिलरली यहाँ पर भी आपका इसी तरीके से रिडक्शन हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका एक हाइड्रोजन जुड़ता है, एक हाइड्रोजन यहाँ पर ऐड होगा, सो ये वाला जो कंपाउंड है वो आपका कन्वर्ट हो गया एल्डिहाइड में एंड दिस कंपाउंड गेट कन्वर्टेड इंटू अल्कोहल। सो हमको यहाँ पर ये लॉन्ग चेन एल्डिहाइड मिल जाता है। Now our third method is from hydrocarbons. Okay, so hydrocarbon में भी हमारा जो first method है that is by the oxidation of methyl benzene, that means toluene. इन toluene का oxidation करेंगे और हमको बनाना है यहाँ पर aldehyde. Okay, so how we can do the oxidation? So we have two three methods. The first method of oxidation is by using chromyl chloride. So what is chromyl chloride? It is CrO2Cl2, this is called chromyl chloride, and if we oxidize toluene with the chromyl chloride, then this reaction is known as Attard reaction, and Attard reaction is a name reaction, so it is an important reaction. Okay, so this is our reactant toluene. Okay, so we do the oxidation of toluene with the chromyl chloride in the presence of carbon disulfide CS2. So what happened, this chromyl chloride form an complex with this CH3 of the toluene, and what happened over here, see ye jo aapka chromyl chloride hai wo yahan par is tarike se aapka attach ho jata hai, OCrOHCl2, और इस टाइप के आपके जो है वो दो ग्रुप अटैच हो जाते हैं इस सी एच के साथ। ओके, एंड व्हेन वी डू हाइड्रोलिसिस, एसिडिक हाइड्रोलिसिस ऑफ दिस कंपाउंड, देन व्हाट हैपन, ऑक्सीजन ऑफ वाटर गेट अटैच टू हियर एंड द हाइड्रोजन्स आर गेट अटैच टू हियर एंड आवर कंपाउंड इज फॉर्म्ड एज बेंजल्डिहाइड, दिस कंपाउंड वी गेट बेंजल्डिहाइड। ओके, सो यहाँ हमारे को बेंजीन के साथ ये सी एच ओ ग्रुप जो है वो अटैच होकर के मिल गया है, सो दिस रिएक्शन इज नोन एज Attard रिएक्शन। नाउ सेकेंड मैथड ऑफ ऑक्सीडेशन ऑफ टोलोइन इज बाई यूजिंग क्रोमिक ऑक्साइड, दैट इज CrO3। सो इफ वी ऑक्सीडाइज टोलोइन विद CrO3 इन द प्रेजेंस ऑफ एसिटिक एनहाइड्राइड एट लोअर टेम्परेचर 0 to 10 degrees Celsius, then what happen, this acetoxy group O C double bond O CH3, these two groups get attached to this CH carbon. Okay, and when we do the acidic hydrolysis, then what happen, this oxygen of water get attached to here and hydrogen over here and hydrogen over here, so we will get benzaldehyde, benzene and with NCHO we got benzaldehyde. Okay, and as a byproduct we got two molecules of acetic acid. Bimolecule byproduct jo hai wo main yahan par show nahi kar raha hu. Okay, so this is another method. Now the second method by hydrocarbon, it is first we do the side chain chlorination and that is followed by hydrolysis. Okay, so
वी हैव सी एच थ्री अटैच्ड टू द बेंजीन दैट इज कॉल्ड टोलुइन. सो फर्स्ट हम क्या करेंगे, टोलुइन का करेंगे साइड चेन क्लोरीनेशन, मीन्स रिएक्शन ऑफ क्लोरीन इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट. व्हाट विल हैपन, वी गॉट बेंजल क्लोराइड, मीन्स टू हाइड्रोजन ऑफ द सी एच थ्री ग्रुप गेट रिप्लेस्ड बाई क्लोरीन. ओके, एंड आफ्टर दैट वी डू द हाइड्रोलिसिस. ओके, फर्स्ट क्लोरीनेशन दैट इज फॉलोड बाई हाइड्रोलिसिस, एंड इन दिस हाइड्रोलिसिस द ऑक्सीजन गेट अटैच टू सी एच एंड हाइड्रोजन गेट अटैच टू क्लोरीन एंड वी गॉट बेंजल्डिहाइड एज अ प्रोडक्ट एंड एज अ बाई प्रोडक्ट वी गॉट टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एच सी एल. नाउ आर थर्ड रिएक्शन इज बाय गैटरमैन कोच रिएक्शन. ओके, गैटरमैन कोच रिएक्शन इज एन नेम रिएक्शन. सो ये आपकी रिएक्शन इंपॉर्टेंट रिएक्शन है. व्हाट हैपन इन द गैटरमैन कोच रिएक्शन, द रिएक्शन ऑफ बेंजीन विद कार्बन मोनोऑक्साइड एंड एच सी एल इन द प्रेजेंस ऑफ एनहाइड्राइड ए एल सी एल थ्री और यू कैन ऑल्सो यूज सी यू सी एल. ओके, क्यूप्रस क्लोराइड या फिर आप एनहाइड्रस ए एल सी एल थ्री जो है यहाँ पर यूज कर सकते हैं. व्हाट हैपन, यहाँ पर ये जो दो चीज़ें हैं ये सी ओ प्लस एच सी एल ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे और रिएक्ट करके ये प्रोड्यूस करते हैं सी एच ओ ग्रुप. ओके, हाइड्रोफॉर्मिलेशन यहाँ पर हो जाएगा और होगा क्या, बेंजीन के ऊपर आपका सी एच ओ ग्रुप अटैच हो जाता है. दिस रिएक्शन इज कॉल्ड गैटरमैन कोच रिएक्शन. सो अभी तक हम जो पढ़ रहे थे वो हमारे पास था एल्डिहाइड का फॉर्मेशन. अब हम बात करेंगे सिर्फ कीटोन्स को कैसे प्रिपेयर करें. सो आर फर्स्ट मेथड इज फ्रॉम एसाइल क्लोराइड. ओके, सो एसाइल क्लोराइड से जो हमने एल्डिहाइड बनाया था दैट रिएक्शन वाज कॉल्ड रोजेनमुंड रिएक्शन. और अभी हमको एसाइल क्लोराइड से क्या बनाना है, कीटोन्स. तो ये देखिए, ये हमारे पास है एसाइल क्लोराइड. एसाइल क्लोराइड की हम रिएक्शन करवाते हैं डाई अल्काइल कैडमियम के साथ. ओके, डाई अल्काइल कैडमियम के साथ. सो टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एसाइल क्लोराइड रिएक्ट विद द डाई अल्काइल कैडमियम और क्या होगा आपका, ये कैडमियम डाइक्लोराइड जो है वो आपका यहाँ से एज अ बाई प्रोडक्ट बाहर निकल जाता है एंड वी गॉट टू मॉलिक्यूल्स ऑफ कीटोन. ओके, जैसा भी कीटोन हमारे को बनाना है वी कैन प्रिपेयर द कीटोन. अब क्वेश्चन अराइजेस दैट हाउ कैन वी प्रिपेयर डाई अल्काइल कैडमियम. सो डाई अल्काइल कैडमियम वी कैन प्रिपेयर फ्रॉम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट. रिएक्ट द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट विद सी डी सी एल टू मीन्स कैडमियम क्लोराइड. सो वी कैन प्रिपेयर डाई अल्काइल कैडमियम. ओके, एंड दिस डाई अल्काइल कैडमियम वी कैन यूज इन द सेकेंड स्टेप ऑफ दिस रिएक्शन. सो दिस इज हाउ वी कैन प्रिपेयर कीटोन्स. नाउ आवर सेकेंड मेथड टू प्रिपेयर कीटोन्स इज फ्रॉम नाइट्राइल्स. नाइट्राइल्स मीन्स साइनाइड कंपाउंड. तो फर्स्ट वी विल रिएक्ट द साइनाइड कंपाउंड विद ग्रिग्नार्ड रिएजेंट. आफ्टर दैट वी विल डू हाइड्रोलिसिस. ओके, सो द स्ट्रक्चर ऑफ साइनाइड इज लाइक दैट, द कार्बन ऑफ साइनाइड इज पार्शियली पॉजिटिवली चार्ज एंड नाइट्रोजन हैज पार्शियल नेगेटिव चार्ज. एंड सिमिलरली इन द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट दिस अल्काइल और एलाइल ग्रुप हैज पार्शियल नेगेटिव चार्ज, मैग्नीशियम हैज पार्शियल पॉजिटिव चार्ज एंड ब्रोमीन ऑल्सो पार्शियली नेगेटिवली चार्ज्ड. ओके, सो व्हाट हैपन इन दिस केस, दिस बेंजीन ग्रुप गेट अटैच टू द कार्बन नेगेटिव पार्ट. ओके, नेगेटिव पार्ट ऑफ दिस कंपाउंड गेट अटैच टू द पॉजिटिव पार्ट ऑफ दिस एंड पॉजिटिव पार्ट ऑफ द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट गेट अटैच टू नेगेटिवली चार्ज नाइट्रोजन. ओके, सो वी गेट एन एडक्ट. सी, ये आपका जो साइनाइड कंपाउंड है इसका सी एच थ्री एज इट इज रहेगा, सी एच टू भी एज इट इज रहेगा और ये आपका कार्बन और ये कार्बन के साथ में ये आपका डबल बॉन्डेड नाइट्रोजन बचा. ट्रिपल बॉन्ड में से एक बॉन्ड जो है वो ब्रेक हो गया. ओके, कार्बन के साथ क्या हुआ, कार्बन गेट अटैच टू सी सिक्स एच फाइव मीन्स बेंजीन रिंग ऑफ द ग्रिग्नार्ड रिएजेंट एंड जो आपका बचा हुआ पार्ट है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का दैट इज एम जी बी आर दैट गेट अटैच टू द नाइट्रोजन. सो ये हमारे पास मिल गया एक एडक्ट. ओके, इस एडक्ट का हम क्या करेंगे, हाइड्रोलिसिस. सो आफ्टर हाइड्रोलिसिस व्हाट हैपन, दिस वाटर गेट अटैच टू दिस एडक्ट लाइक दिस. ओके, ऑक्सीजन ऑफ द वाटर
get attached to this carbon, and hydrogen get attached to nitrogen. So we got this compound CH3CH2C(O)C6H5. Okay, this compound is called propiophenone. This is the common name, and IUPAC name of this compound is 1-phenyl propane 1-on or propanone. Okay, and as a byproduct we got this compound MgNH2Br. Okay, our third method to produce ketones, that is from benzene or from substituted benzene. Okay, we can convert the benzene or substituted benzene into ketones by Friedel-Crafts acylation reaction. Okay, as you know, in the acylation reaction, what will we do? We react the benzene or substituted benzene with acyl chloride. Okay, in the presence of anhydrous AlCl3. Okay, so यहाँ पर आपका क्या होगा? बेंजीन है, तो बेंजीन के साथ जो है वो आपका एसाइल ग्रुप जा करके अटैच हो जाएगा. अगर आपने ये एसाइल ग्रुप जो है किसके साथ लिया है? एल्काइल ग्रुप के साथ. और अगर आपने यहाँ पर ये एराइल ग्रुप लिया है तो यहाँ पर आपका एराइल ग्रुप जुड़ जाएगा. मीन्स आप इससे एसिडोफिनोन और बेंजोफिनोन दोनों जो है प्रिपेयर कर सकते हैं. सपोज इस बेंजीन की अगर हमने रिएक्शन जो है वो इस तरीके से बेंजोइल क्लोराइड से करवा रखी है, इफ़ वी रिएक्ट विद द बेंजोइल क्लोराइड इन द प्रेजेंस ऑफ एनहाइड्रस AlCl3, देन व्हाट हैपन, वी गॉट दिस कंपाउंड बेंजोफिनोन. ओके, एंड इफ वी रिएक्ट इट विद CH3COCl एसिटाइल क्लोराइड, ओके, देन वी गॉट एसिटोफिनोन. Okay, so aromatic ketones or aromatic aliphatic, both type of ketones we can prepare from Friedel-Crafts acylation. Okay students, so these are the reactions of preparation carbonyl compounds. So totally we have three reactions by which we can prepare aldehydes and ketones both, and we have another three reactions by which we can prepare only aldehydes, and three more reactions that are used to prepare ketones only. So total we have 9 reactions by we can prepare different carbonyl compounds. So students, thank you very much for watching this video. Thank you, have a nice day.